हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो दोस्तों, मेरी जो गाड़ी है ना अल्टो, जो ये सीएनजी में यूज़ कर रहा हूँ, इसके अंदर मेरे को ना, मैंने एक वीडियो पहले भी बना के डाला है कि कुछ टाइम से मैं इसके अंदर गियर के अंदर ना नॉकिंग प्रॉब्लम फेस कर रहा हूँ। और ये प्रॉब्लम अभी लेटेस्ट में नहीं आई है, इसको प्रॉब्लम काफ़ी टाइम हो गया अराउंड। ये मैंने जो फर्स्ट टाइम प्रॉब्लम नोट करी थी ना, आई थिंक 3,500 के आसपास शायद होगा, तो मैंने ये प्रॉब्लम फील करी थी। मुझे शायद लग रहा था कि कहीं डैशबोर्ड में या कहीं कुछ रेटलिंग की, कुछ साउंड की आवाज़ आ रही है। बट कुछ टाइम चलाने के बाद ना मेरे को ये फील हुआ कि जो आवाज़ है वो गियर के अंदर से ही नोट हो रही है, यहीं से कुछ आवाज़ आ रही है। और ये एक कमाल की बात है कि जब थर्ड गियर में गाड़ी होती है ना, थर्ड गियर में गाड़ी होने पे ही ये आवाज़ करती है, बाकी किसी गियर में आवाज़ नहीं करती है। इवन जब 5000 किलोमीटर पे जो सर्विस होती है, वहाँ पे भी मैंने उनको बताया, शोरूम पे जाके जो सर्विस स्टेशन है, वो भी मतलब उनको भी कुछ समझ नहीं आया क्या है। उन्होंने सीरियसली लिया, उन्होंने कहा कि नहीं सर, ये तो आवाज़ अल्टो में आती है। उन्होंने जिसने टेस्ट लिया था गाड़ी में जब सर्विस करने के बाद, उसका ये स्टेटमेंट था कि अल्टो में ही दिक्कत आती है। तो मैंने कहा भाई आती है तो उसका कुछ प्रॉब्लम, कुछ समाधान कुछ तो होगा ना। तो बस जैसे होता है कैजुअल बिहेवियर, वो एक बात थी, बोले कि नहीं ये सर प्रॉब्लम आती है। अभी ये प्रॉब्लम मेरे को फील इसलिए ज़्यादा भी होने लग गया कि ऐसा ना हो कि कहीं गाड़ी जब वारंटी के बाहर हो जाए, कुछ ये अगर सीरियस कोई बिग इशू बन गया अगर आगे जाके, जब वारंटी निकल जाएगी गाड़ी की, तो फिर ऐसा ना हो कि ये कहीं मेरे गले पड़ जाए। तो मैं एक पुरानी जब वीडियो बना के डाली थी, उसमें मैंने इसमें प्रॉब्लम के बारे में बताया भी था, तो मैंने ये चीज़ डिस्कस भी करी थी उस टाइम पे। अभी मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ा आगे जाके शांत माहौल में, आप सुनना। जब अभी जैसे ये थर्ड गियर में है ना, जब मैं हल्की सी स्पीड देता हूँ ना, हल्की सी स्पीड देने पे जब गाड़ी हल्की सी जर्क होती है, तो ये आवाज़ यहाँ से करती है, टक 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 टक। ये इसका एक बिहेवियर होता है। देखो अभी आप नोट करना, अभी देखो मैं शांत रहूँगा, अभी आप देखना, ये देखो देखो, जब मैं हल्का सा एक्सीलेटर पैर रखता हूँ तब आवाज़ आती है। ये देखो, और ये सच में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, मेरे को तो लग रही है। अभी शायद ये छोटी प्रॉब्लम लग रही है, लेकिन कहीं ऐसा ना हो आगे जाके ये प्रॉब्लम बड़ी हो जाए, क्योंकि कुछ भी चीज़ जो दिक्कत परेशानी होती है वो एक स्क्रैच से ही शुरू होती है, और वो चीज़ कब बढ़ती चली जाती है आई डोंट नो। अभी मैंने बहुत सी वीडियोस भी देखी है और कई लोगों से मैंने पूछा भी है कि अल्टो में पता नहीं, ये भी जो लेटेस्ट मॉडल आ रहे हैं उनके अंदर शायद ये कुछ प्रॉब्लम आ रही है क्या। अभी आप देखना, देखो आप देखो, ऐसे आवाज आती है, टक टक टक। ये देखो, ये देखो, ये अब यहाँ नोट करना, देखो ऐसे आती है, टक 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 टक। और ये फील होती है यहाँ पे, हाथ भी अगर रखना फील होता है। ये देखो, ये देखो, आप सुन रहे होंगे तो। शुरू में मेरे को लगा कि कहीं डैशबोर्ड वगैरह में से आवाज़ आ रही, क्योंकि आप गाड़ी बिल्कुल नहीं है। ये प्रॉब्लम तो, गियर की प्रॉब्लम तो यार कहीं कहीं हज़ारों किलोमीटर चलने के बाद ये प्रॉब्लम्स वगैरह आती हैं गाड़ी में। बट आई डोंट नो ये क्यों प्रॉब्लम इसमें आ रही है। अभी मैंने उनको, जब मैं सर्विस करा के निकला ना, तुरंत मैंने बोला कि, मैंने कहा यार आपके पास कोई ऐसा लगता नहीं कोई एक्सपीरियंस प्लेयर है जिसको कुछ समझ में आती है कुछ बातें। उन्होंने कहा नहीं सर आप गाड़ी लेके आओ, हम ये दोबारा दिखाता हूँ उसको। तो उनका तो फ़ोन आ चुका है 1-2 बार, बट लेकिन मेरे को अभी टाइम नहीं मिला है। अभी मैं एज सुन एज पॉसिबल जाऊँगा और इसको मैं समाधान कराता हूँ इस चीज़ का, प्रॉब्लम का, कि क्या प्रॉब्लम है ये, और उनको मैं जाके ये नोट कराता हूँ, दिखाता हूँ जाके, ठीक है। तो अगर कुछ ये सॉल्यूशन निकल के आता है इस चीज़ का, और प्रॉब्लम एक्चुअली भी क्या है, तो मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूंगा। वैसे तो मुझे लगता नहीं वहाँ पे कुछ वीडियो बनाने का कुछ प्रावधान है, वो कुछ अलाउ वगैरह करते हैं, बट फिर भी अगर कुछ समाधान, ये सॉल्यूशन होता है, क्योंकि गाड़ी तो अभी न्यू है, अभी कितनी है
6100 के करीब गाड़ी अभी चली है सिर्फ। तो जैसी कुछ प्रॉब्लम या कुछ रिजोल्व वगैरह करते हैं तो मैं एक आपको अपडेट दूंगा नई वीडियो बना के। तो बट मेरे को ये उम्मीद नहीं थी कि इतनी जल्दी कुछ ऐसा कुछ, ये गियर के अंदर से आवाज़ आएगी। छोटी मोटी रैटलिंग आवाज़ आती है तो उसमें कोई दिक्कत परेशानी नहीं है, बट ये आवाज़ नहीं आनी चाहिए थी। और पर्टिकुलर ये थर्ड गियर के अंदर ही आ रही है। अगर मैं आप लोगों से जानना चाहता हूँ जो लोग अल्टो गाड़ी अपने पास रखते हैं, ऑन करते हैं, अगर उनके भी कुछ ऐसा कुछ किसी को इशू आ रहा है तो प्लीज़ मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ कि क्या प्रॉब्लम है ये। अगर आपको आ रही हो और आप रिजोल्व करा चुके हो तो मेरे को थोड़ा बताइए कि क्या प्रॉब्लम है ये, एग्जैक्टली क्या प्रॉब्लम है, ताकि मेरे को भी थोड़ा सा इसको एक आइडिया मिले तो मैं उनको दिखाऊँ वहाँ पे जाके, राइट। अगर आप लोगों को ये वीडियो कुछ पसंद आई, इन्फॉर्मेटिव लगी है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच। जय हिंद।